बेस्ट होने का कोई फायदा नहीं होता। तुम्हारे पास पावर होता है तो तुम घमंडी बन जाते हो और दुनिया से दूर भी। भले ही शुरुआत में सब आपको अपने साथ चाहते हैं फिर भी, लेकिन हमारी बात अलग है। तुम्हारा और मेरा खून का रिश्ता है। मैं तुम्हारे लिए हमेशा रहूंगा छोटे भाई, भले ही छोटी सी छोटी मुश्किल ही क्यों ना हो। चाहो तो मुझसे नफरत कर सकते हो, बड़े भाई इसीलिए तो होते हैं। बेस्ट होने का कोई फायदा नहीं होता। तुम्हारे पास पावर होता है तो तुम घमंडी बन जाते हो और दुनिया से दूर भी। भले ही शुरुआत में सब आपको अपने साथ चाहते हैं फिर भी, लेकिन हमारी बात अलग है। तुम्हारा और मेरा खून का रिश्ता है। मैं तुम्हारे लिए